मैं जब भी YouTube पे पढ़ाने आता हूँ तो आप इतना दबा के उस पर कमेंट करते हैं कि रेलवे के बारे में आवाज़ नहीं उठाते, रेलवे में हो रही चीज़ों पर आवाज़ नहीं उठाते। मैंने मेरे बच्चे पीछे एक वीडियो बनाई और उस वीडियो के थ्रू ये समझाने की कोशिश की कि रेलवे कैसे हमारे भविष्य के साथ खिल जा रहा है। और जिस दिन ये प्रोसेस बहुत फास्ट हो गया उस दिन क्या होगा कि एक साथ सभी चीज़ों के रिजल्ट निकलेंगे, और जब एक साथ सभी चीज़ों के रिजल्ट निकलेंगे तो एक ही बच्चे का सिलेक्शन 5-5 एग्जामों में हो रहा होगा। कुछ टीचर्स थी जिन्होंने इस चीज़ को लेकर सपोर्ट किया और इसके साथ साथ वीडियो भी बनाई, उनकी वीडियोज़ आप स्क्रीन पे देख भी रहे हैं। लेकिन उसके अलावा ना जाने कितने ही ऐसे टीचर हैं जो रेलवे को पढ़ाते हैं, लेकिन उन्होंने एक बार भी रेलवे के लिए आवाज़ उठाना मुनासिब नहीं समझा।